आपका भाई बंदर आया है ईरान में प्रेस टूर पर। आज दिखाएंगे तेहरान की स्ट्रीट चाय। This tea smells amazing. Let's try it. Delicious. ओ भाई ये क्या था, कोई फॉग मशीन चला दी क्या? ओ भाई इसराइल ने बॉम्बिंग कर दी है। ये इसराइल पिद्दी सा देश नाम कर रखा है। दोस्तों ये लाइफ नहीं नेटफ्लिक्स का सीजन लग रहा है। प्रेसिडेंट बनेगा।